अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ट्यूटोरियल ब्रेक की अगली वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद आबिर। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि कंप्यूटर जो है वो हम अपना कैसे जो है वो उसको रिपेयर कर सकते हैं। बाज़ बात आपने देखा होगा कि जैसे ही हम अपना जो है सिस्टम वगैरह ऑन करते हैं तो उसमें एक बीप की आवाज़ साउंड जो है वो आता है, जिससे क्या होता है हमारे सिस्टम में जो है वो रीस्टार्ट नहीं होता। उसमें बार बार जो है जैसे ही हम उसको ऑन करते हैं तो वो उसमें बीप की आवाज़ देता है। बीप की आवाज़ होती है वो बोर्ड का इशू भी हो सकता है, हमारी रैम का इशू भी हो सकता है या हमारे हार्डवेयर का इशू भी हो सकता है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि नॉर्मल जो है ये कैसे जो है वो हम ठीक कर सकते हैं। तो मैं आज जो है ये मेरा सिस्टम है, हम इसको चला कर देखते हैं और इसमें जो है वो बीप साउंड जो आता है उसको जो है वो हम कैसे रिजॉल्व करेंगे वो जो है वो हम इंशाल्लाह आज की वीडियो में देखेंगे। तो उसके पहले जो मैं अपने सिस्टम को जो है वो ऑन करता हूँ। तो जैसे ही जो है वो मैं अपने सिस्टम को ये ऑन किया मैंने, ठीक है ना। तो ये देखिए इसमें से जो है हम आपको बीप की आवाज़ आ रही होगी। ये कंटिन्यूस जो है वो बीप की साउंड दे रहा है, जिसके जो है वो बता रहा है कि या तो हमारे बोर्ड में कोई इशू है या हमारी रैम में कोई इशू हो सकता है। तो इसके हल के लिए हम क्या करेंगे, पहले जो है वो हम अपना सिस्टम जो है वो शट डाउन कर देंगे, सिस्टम की केबल जो है वो हम अनप्लग कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम अपनी हार्ड चेक करेंगे कि हमारी हार्ड की केबल्स जो हैं वो लगी हुई हैं, क्या हमारी कोई हार्ड की केबल तो नहीं उतरी। तो हमारी हार्ड जो है वो बिल्कुल ठीक लगी हुई है। अगर हम अपने बोर्ड्स की केबल्स वगैरह चेक करें तो हमारे बोर्ड की केबल भी जो है वो सारी लगी हुई हैं, ठीक है। सीपीयू भी ओके है, फ़ैन भी लगा हुआ है, ठीक है। पावर सप्लाई सारी लगी हुई हैं। तो हमारी रह जाती है हमारी पीछे रैम। तो हम इसको जो है वो अपनी रैम को जो है वो हमने उतार लिया हुआ है, हम अपनी रैम को जो है वो चेक करेंगे। अच्छा, अब हमने जो है वो अपनी रैम को जो है वो उतार लिया है। तो उसके बाद जो है वो हम अपना दोबारा सिस्टम जो है वो ऑन करके देखते हैं। अच्छा, मैंने जैसे ही अपना सिस्टम जो है वो दोबारा ऑन किया तो ये देखें ये बीप की आवाज़ जो है वो दे रहा है। चले हम इसको जो है दोबारा शट डाउन करते हैं। ये हमारी रैम है। हम जो है वो सर रैम को जो है वो ये वाली जो चीज़ होती है, इस चीज़ को जो है वो हम अच्छी तरह जो है वो साफ़ करेंगे। साफ़ करने के लिए जो है वो हम जो घर में कोई भी ख़राब जो टूथब्रश होता है उसको यूज़ कर सकते हैं, या आपने कोई रेज़र वगैरह जो है वो हम आप यूज़ करते हैं। इस चीज़ पे जो है वो अच्छी तरह इसको साफ़ करके रेज़र से तो हम जो है वो उसको दोबारा लगाएंगे, अगर जो रैम जो है वो हमारी ख़राब नहीं है। तो मैं इसको जो है वो अच्छी तरह यहाँ से इसमें जो डस्ट वगैरह जो है फंस जाती है हमारी रैम की स्लॉट्स में, उसको जो है वो मैं अच्छी तरह यहाँ से हम साफ़ करेंगे। दोनों साइडों से जो है वो इसको अच्छी तरह जो है वो स्लॉट्स को साफ़ करेंगे। आप किसी रेज़र का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या अगर आपके पास कोई टूथब्रश है तो आप उसका भी जो यूज़ जो है वो कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं रैम जो है उसको अच्छे तरीके से जो है वो साफ़ करूँगा। अच्छा जी, अगर आपके पास कोई टूथब्रश है तो आप इस स्लॉट्स को भी जो है वो अच्छी तरह साफ़ करें, ताकि इसमें जो डस्ट वगैरह लगी हुई है वो भी जो है वो निकल जाए, ठीक है। मोस्टली जो ये हमारा इशू आता है ये हमारी रैम की वजह से ही आता है। बीप की जो साउंड्स आती है जो हमारी, या तो रैम जो है वो हमारी ख़राब हो चुकी होती है या रैम्स में कोई डस्ट वगैरह आ जाती है, जिसकी वजह से जो है वो इशू आता है। तो मैं जो है अब रैम को जो है मैंने अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। रैम को जो है वो मैं दोबारा लगाता हूँ इसकी स्लॉट्स में, अच्छी तरह लगा के जो है वो हमने इसको बंद कर देते हैं, ठीक है। ये रैम जो है वो मैंने अच्छी तरह लगा दी हुई है साफ़ करके। तो हार्ड्स वगैरह बाकी हमारा सिस्टम जो है वो उसकी केबल शेबल लगी हुई हैं सारी ओके हैं। तो चलें हम अपने सिस्टम को जो है वो दोबारा ऑन करते हैं। तो जैसे ही मैंने इसकी केबल लगाई दोबारा, इसको जो है वो हमने ऑन किया है। तो अब जो है ये देखिए हमारा सिस्टम जो है वो चल गया। अब इसमें जो है वो किसी भी तरह की आवाज़ जो है वो नहीं आ रही। तो अपने सिस्टम की बीप को जो है वो बंद करने के लिए या हम जो है अपनी रैम वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे जो है वो हमारी रैम का इशू होता है उसमें डस्ट वगैरह जो आती है उसको साफ़ करने के लिए जो है वो हम करके अपनी रैम चेंज करके बैक नहीं लगा कर जो है वो हम अपना, ये देखिए ये सिस्टम जो है वो मेरा चल गया हुआ है। तो हम कुछ भी करने से जो है वो हम अपनी बीप की जो है वो अपने कंप्यूटर्स को घर बैठे ही रिपेयर कर सकते हैं, बजाय इसके कि हम अपने सिस्टम को जो है वो किसी शॉप वाले के पास लेके जाएं। तो हम इसको घर बैठे ही जो है वो अपना इशू जो है वो रिजॉल्व कर सकते हैं। आज की वीडियो के लिए इतना ही, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।